बहुत से लोगों को मौसम बदलने पर अक्सर खांसी जुकाम हो जाता है। जुकाम तो फिर भी 4-5 दिनों में चला जाता है, लेकिन खांसी काफी दिनों तक परेशान करती है। हालांकि खांसी हमेशा खराब नहीं होती, क्योंकि खांसी एक रिफ्लेक्स है जो हमारे फेफड़ों को धूल, कीटाणुओं और बलगम से बचाती है। लेकिन कुछ लोगों को खांसते खांसते परेशान कर देती है, कफ निकालने का नाम ही नहीं निकलता। कुछ लोग खांसते खांसते परेशान हो जाते हैं, कफ निकलने का नाम ही नहीं लेता। इसलिए खांसी को दूर करना बहुत जरूरी होता है। वैसे खांसी अपने आप में कोई बीमारी नहीं होती, सिर्फ दूसरी बीमारियों का लक्षण मात्र है, जैसे सामान्य बुखार से लेकर अस्थमा, मौसमी एलर्जी से लेकर गंभीर बीमारियां, क्रोनिक लंग डिजीज, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर या कैंसर तक का इसका कारण हो सकता है। कोविड के बाद आमतौर पर सीने में दर्द, थकान, सिर दर्द और सांस के साथ खांसी भी देखी गई है। वैसे खांसी 3 हफ्तों में ठीक हो जाती है, पर इससे ज्यादा हो तो अपने डॉक्टर को दिखाना चाहिए। यानी ठीक नहीं होती तो सबसे पहले बड़े चिकित्सक को टेस्ट करवाकर दवाइयाँ खानी चाहिए। तो आज हम जानते हैं खांसी कितने प्रकार की होती है और इसका सफल इलाज की बात करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं लक्ष्मी सिंह आनंद, आपका आनंद हेल्थ केयर चैनल में स्वागत है। वैसे तो खांसी की समस्या सर्दियों में ज्यादा होती है, लेकिन कई बीमारियों का लक्षण भी हो सकती है। आयुर्वेद में खांसी को काश रोग भी कहते हैं। खांसी होने से पहले गले में खराश, खरखरापन, खुजली आदि होती है। कई बार गले में कुछ भरा सा महसूस होता है, तो कभी मुंह का स्वाद भी बिगड़ जाता है। तो आइए जानते हैं खांसी कितने प्रकार की होती है। खांसी 5 प्रकार की होती है: वातज, पित्तज, कफज, क्षतज और क्षयज। आइए विस्तार से जानते हैं एक एक को। नंबर 1, वातज खांसी। वातज खांसी वात के कारण होने वाली खांसी है, इसलिए इसमें कफ कम निकलता है या निकलता ही नहीं। कफ न निकलने के कारण खांसी लगातार और तेज से आती है ताकि कफ निकल जाए, जिसके कारण पेट, पसली, आंखें, छाती, कनपटी, गले और सिर में दर्द होने लगता है। नंबर 2, पित्तज खांसी। पित्तज खांसी के कारण होने वाली खांसी में कफ निकलता है जो पीले रंग का कड़वा होता है। कई बार वमन यानी उल्टी के साथ कड़वा पित्त निकलता है। मुंह से गर्म बफारे निकलने लगते हैं, गले, छाती और पेट में जलन होने लगती है, मुंह सूखता है, कड़वा स्वाद लगता है यानी मुंह कड़वा रहता है, प्यास लगती है, शरीर में गर्माहट या जलन का अनुभव होता है, साथ ही खांसी भी चलती है। पित्तज खांसी के प्रमुख लक्षण हैं ये। नंबर 3, कफज खांसी। ये कफ के कारण होने वाली खांसी है। इसमें जरा सा खांसते ही कफ निकलता है। कफ खांसी के लक्षणों में गले और मुंह का कफ का बार बार भर जाना, सिर में भारीपन, दर्द होना, शरीर में भारीपन व आलस्य में रहना, मुंह का स्वाद खराब होना, भोजन में कम रुचि या भूख न लगना, गले में खराश, खुजली और बार बार गाढ़ा चिपचिपा सा कफ निकलना जैसे लक्षण होते हैं कफज खांसी के। नंबर 4, क्षतज खांसी। ये खांसी वात, पित्त और कफ तीनों के कारण होती है और तीनों से गंभीर भी होती है। अधिक भोग विलास, मैथुन करने व भारी भरकम वजन उठाने, बहुत ज्यादा चलने, लड़ाई झगड़ा करने और बलपूर्वक किसी को रोकना आदि के कारण व्यक्ति के गले में घाव हो जाते और खांसी हो जाती। इस खांसी से पहले सूखी खांसी होती है, फिर खून के साथ कफ निकलता है, इसलिए इंसान को उत्तेजना भरा कार्य नहीं करने चाहिए। तो 5वां, क्षयज खांसी। यह खांसी क्षतज से भी गंभीर है, साथ ही तकलीफ दे भी है, हानिकारक भी है। गलत खान पान से खांसी, उत्तेजित भरे कार्य, अधिक भोग विलास, घृणा, शोक के कारण जठराग्नि मंद हो जाती है, जिसके कारण कफ और खांसी हो जाते। इस तरह की खांसी में शरीर में दर्द, बुखार, कभी कभी कमजोरी हो जाती है,
सूखी खांसी चलती है, साथ ही खांसी के साथ पस, खून और बलगम भी निकलता है। ये खांसी टीबी यानी तपेदिक रोग के प्रारंभिक अवस्था भी हो सकती है। इसे अनदेखा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, तुरंत चिकित्सक को दिखाना चाहिए। खांसी का घरेलू उपचार। सूखी खांसी होने पर सूखी खांसी में 2 कप पानी में आधा चम्मच मुलेठी चूर्ण डालकर उबालें। आधा कप होने पर गुनगुना पीने से 4 से 5 दिनों में जमा कफ ढीला होकर निकलने लगता है। यह सुबह और शाम पीना चाहिए। गीली खांसी में गिलोय, पीपल और कंठकारी तीनों को मोटा मोटा कूटकर शीशी में भर लें। 1 गिलास पानी में 3 चम्मच चूर्ण डालकर उबालें। आधा पानी रहने पर बिल्कुल ठंडा कर इसमें 1-2 चम्मच शहद और मिश्री मिलाकर पीना चाहिए। यह दिन में 2 बार पीना चाहिए। कुछ ही दिनों में गीली खांसी ठीक हो जाएगी। अंत में जादू वाला रामबाण नुस्खा खांसी का। मिश्री 25 ग्राम, देसी घी 15 ग्राम, काली मिर्च 25 ग्राम। अब काली मिर्च को बारीक कपड़ छान पीस कर मिश्री मिलाकर अच्छी तरह से घोट कर घी जरूरत के अनुसार थोड़ा थोड़ा डालें और घोटें। अब जंगली बेर के बराबर गोरली बना लें। सूखी गीली खांसी में जादू का काम करती है, तुरंत आराम आ जाता है, फंसा कफ बाहर निकल जाता है। तीनों टाइम रात को सोते समय और खांसी आने के समय 1 गोली मुंह में रखकर चूसें, पर ध्यान रहे 1 घंटे तक ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए और कोई भी चीज नहीं खानी चाहिए। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करने का कष्ट करें ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले और हर रोज आपको स्वास्थ्य से संबंधित नई नई जानकारी आपको मिलती रहे। आप अपने स्वास्थ्य के प्रति सजग और सावधान रहें। नमस्कार, धन्यवाद। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।